थोड़ी सी आवाज़। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन मुहम्मदर रसूलुल्लाह, محمد رسول الله، حي على الصلاة. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي يعده، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله محترم حاضرین و ناظرین السلام علیکم وقار السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نعت سرکار علی چشتی کی زبانی کے ایک اور سلسلے ایک خوبصورت سلسلے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں الحمدللہ آج بھی عشاقان رسول کی ایک بہت بڑی تعداد ہمارے ساتھ اس محفل میں جلوہ گر ہے رب تعالیٰ آپ تمام کو اس محفل کی ہم تمام کو برکت عطا فرمائے اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہر روز الحمدللہ ایک مہمان شناخواں کو ہم دعوت دیتے ہیں اور وہ اس خوبصورت بزم میں آ کر اپنا حصہ شامل کرتے ہیں سرکار کی ثنا و توصیف فرماتے ہیں تو آج الحمدللہ ہمیں دعوت پر ماشاءاللہ عالم اسلام کا ایک بہت بڑا نام دنیا نعت کے بہت معروف مصروف شناخواں میرے بھائی محترم حافظ محمد علی سہروردی جو میرے ہم نام بھی ہیں ماشاءاللہ صرف سلسلوں کا فرق ہے ماشاءاللہ حافظ محمد علی سہروردی صاحب ہماری اس بزم میں آج تشریف لائے ہیں میں انہیں اپنی جانب سے اور تمام حاضرین تمام ناظرین کی جانب سے سلام پیش کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں کیسے ہیں علی بھائی خیریت سے ہیں فضل و کرم الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں اور بہت شکریہ آپ نے یاد فرمایا اور رضوی کو ساؤنڈ والے یہ جتنے رفقا ہیں اللہ ان کو بھی خوب برکت عزت نصیب فرمائے جس طریقے سے یہ آیا دن کام کر رہے ہیں اور یقیناً اس وقت اسی کام کی سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اللہ اور رسول کو یاد کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر جتنا ہم سے ہو سکتا ہے استغفار کریں اللہ آپ کو بھی برکت نصیب فرمائے اور اسی ثنا خوانی کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے اللہم آمین اللہم آمین اور اس دور میں کہ جب ہر طرف لاک ڈاؤن کا ایک سلسلہ ہے ایسا ہی ہے میں تو بلکہ دیکھ رہا تھا کہ ان کا پورا علاقہ تقریباً سیل ہے اور اس کے باوجود بھی یہ کوشش کر کے جو ہے نا وہ جتنا ہو سکتا ہے یہ کر رہے ہیں تو یقیناً اللہ ان کی اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے جزاک اللہ اور اسی طریقے سے برکت نصیب فرمائے ان کے گھروں میں ان کی اولادوں میں اور ہماری پوری فیملی کو اس وبا سے اس طرح معاملات سے محفوظ فرمائے آمین عالم اسلام پر اللہ تعالیٰ اپنا رحم و کرم فرمائے ہماری بہن رخسانہ ہارون اشر مولانی صاحب فراز خان بھائی ہمارے ماشاءاللہ یہ ریگولر ناظر میں سے ہیں علیشبہ خان یونس چھیپا اشر مولانی اور زبیر چوہان صاحب اور ان کے والد محترم ماشاءاللہ وہ ہمیں سن رہے ہیں ندا جہانزیب لندن سے ہمارے جہانزیب بھائی یہ سارے ماشاءاللہ ہمارے روز کے ریگولر ناظر ہیں جو آپ کو خوش آمدید بھی کہہ رہے ہیں اور آپ کی بارگاہ میں سلام بھی عرض کر رہے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تو علی بھائی آج آغاز کلام میں چاہوں گا کہ آپ کی جو معروف ایک حمد ہے حمد باری تعالیٰ رب تعالیٰ کا جو ذکر آپ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز سے کرتے ہیں ہر کلام ہی خوبصورت ہوتا ہے لیکن وہ جو حمد جس سے جو ایک آپ کی وجہ شہرت بھی بنی تو اس حمد کو آپ اس بزم میں شامل کریں پیش کرتا ہوں آپ بھی ماشاءاللہ بہت اچھے شناخہ ہیں تو آپ بھی شامل ہو جائیے گا تو برکت حاصل ہو جائیں گے صلی علی نبینا صلی علی محمد سبحان اللہ اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا مولا اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک اپنا
अपना हरम दिखा दे दोनों जहां के मालिक किस्मत मेरी जगा दे किस्मत मेरी जगा दे दोनों जहां के मालिक मेरे मौला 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 खुशबू करिया जा में रख दे उल्फत में दिल बसा दे उल्फत में दिल बसा दे दोनों जहां के मालिक मेरे मौला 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 समा जाना मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना जिस ख्वाब में हो जाए दीदार नबी हासिल ऐ इश्क कभी मुझको नींद ऐसी सुला जाना यारब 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 तेरे महबूब का जलवा नजर आए उस नूरे मुजस्सम का सराफा नजर आए काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे जिसकी गुलामी में वो आका नजर आए है मेरे मौला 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 खुशबू करिया जा में रख दे मौला खुशबू दरिया जा में रख दे उल्फत में दिल बसा दे उल्फत में दिल बसा दे दोनों जहां के मालिक मेरे मौला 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 मौला
माशाल्लाह हमने बारी ताला पेश करके आपने महफिल को एक और माशाल्लाह रंग दे दिया। और मैं तमाम हाजरीन तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहता हूँ। माशाल्लाह सुभानअल्लाह माशाल्लाह के आपके कमेंट्स आ रहे हैं और आपकी पसंदीदगी बहुत शुक्रिया। और आपकी बारगाह में मरकज़ सद्दात गिलानी सैयद इमरान शाह बापू सलाम अर्ज कर रहे हैं और दुआओं की दरख्वास्त आपसे। बहुत शुक्रिया सैयद साहब, जज़ाकअल्लाह। और हमारे बहुत सारे माशाल्लाह नाज़रीन आपकी बारगाह में सलाम अर्ज कर रहे हैं और आपको खुशामदीद कह रहे हैं। अली भाई माशाल्लाह सौरवती सिलसिले से आप कब से वाबस्ता हैं? ये दो तीन बुनियादी सवाल होते हैं जो मैं करता हूं। आप बिल्कुल कर सकते हैं। सौरवती सिलसिला माशाल्लाह और कौन से पीर साहब से जो है वो आप बैत हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बेपना फजल करम उसकी नायत से मैं सिलसिले सौरवर्दिया से बचपन से ही बैत हूँ। बल्कि मैं खुद बैत नहीं हुआ था, मेरे खिबला वाली साहब सिलसिले सौरवर्दिया से बैत थे और फिर उन्होंने ही बचपन में मुझे बैत करवाया। फिर अल्हम्दुलिल्लाह क़िबला पीर मुर्शिद का घर पर आना था तकरीबन साल में दो मरतबा, हज़रत क़िबला तशरीफ़ लाते थे चूँकि हैदराबाद में वो मुकीम थे और सैयद सखी अब्दुल वहाब शाह जिलानी पर ख़ास कर वो वहाँ पर अक्सर जो है सारे मुरीदीन के ममा वो जमा होते थे। और क़िबला पीर मुर्शिद जिनसे मुरीद हैं मेरे दादा मुर्शिद सैयद अबुल फैज़ कलंदर अली सौरवर्दी, आपने एक नाम बहुत ज़्यादा सुना होगा जो फ़रोग़ नात के हवाले से भी बहुत ज़्यादा मशहूर है, अलहाज हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद रियाजुद्दीन सौरवर्दी साहब। तो क़िबला अल्लामा रियाजुद्दीन सौरवर्दी साहब और मेरे पीर मुर्शिद आपस में पीर भाई हैं। और जो मेरे दादा मुर्शिद हैं वो लाहौर में उनका मज़ार है सैयद अबुल फैज़ कलंदर अली सौरवर्दी, हिंजरवाल में उनका मज़ार है और तकरीबन 11 से 12 उनके खुलफा हैं जो पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हैं और बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। और सिलसिला सौरवर्दिया की ख़ास ये है कि वो यूँ समझ लीजिए कि एक क़ुर्ब इलाही का बहुत अच्छा ज़रिया है। और सिलसिला सौरवर्दिया में अक्सर जो है वो आपने बड़े बड़े शुयूख गुजरे हैं, जैसे मुल्तान शरीफ का जो सबसे बड़ा मज़ार है वो भी सिलसिला सौरवर्दिया का है, बहाउद्दीन सिकरिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला सौरवर्दिया से हैं। कई ऐसे लाल शहबाज़ कलंदर अली सौरवर्दी, वो भी सिलसिला सौरवर्दिया से है। शायद लोगों को इसका इल्म नहीं होगा लेकिन सिलसिला सौरवर्दिया में सुकूत बहुत ज़्यादा है और नमूद नुमाइश बहुत ज़्यादा कम है और हर सिलसिले का एक खासा है, जैसे सिलसिला कादरिया में गौस पाक से जो मुरीद हैं। बल्कि मैं यहाँ पर यह भी एडिशन करना चाहूँगा कि सिलसिला सौरवर्दिया जो है वो गौस पाक के गौस पाक से ही, मतलब यूँ कह लीजिए कि गौस पाक के अताई बेटे शेख शहाबुद्दीन उमर बिन मोहम्मद सौरवर्दी, उन्हीं से बहुत ये तवील वाक़िया है। मैं वाक़े की तरफ नहीं जाता लेकिन अगर आप वाक़िया पढ़े तो वो गौस पाक की अताई औलाद के किसी के औलाद नहीं होती थी, वो गौस पाक की बारगाह में हाजिर हुई और गौस पाक ने फिर फरमाया कि जो मेरी पुश्त में औलाद है मैं आपकी तरफ मुंतकिल करता हूँ, फिर वहाँ से रूहानी तौर पर और जो है वो उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला सौरवर्दिया यहाँ से परवान चढ़ा और अल्हम्दुलिल्लाह हर सिलसिले की नक्शबंदी हो चिश्ती हो रुख तो एक ही तरफ है, बस इश्क का अंदाज कुछ का जुदा गाना है। तो दुआ करते हैं अल्लाह इस इश्क रसूल में इजाफा फरमाए और इसी तरीके से हुजूर की मोहब्बत हमारे दिल में रासिख फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। हमारे फराज खान भाई, अदील भाई, जैन कादरी साहब माशाल्लाह बहुत सारे हजरात हमसे जुड़ रहे हैं। हज़रत पीर नसरुद्दीन शाह साहब का एक कलाम आपका माशाल्लाह बड़ा मारूफ हुआ, तो मैं चाहूँगा इस बज़म में आप उसका हुक्म भी, हमारे अदील कादरी साहब ने हुक्म दिया तो अगर वो आप पेश करना चाहें तो। मैं बिल्कुल पेश कर देता हूँ। आप भी बहुत अच्छी नाशरी पढ़ते हैं और यकीनन आप काफ़ी दिन से ये सिलसिला शुरू करके बैठे हैं तो आपका भी हक बनता है, तो आप मेरा ख्याल है आप शुरू करें तो उसके बाद कोई आप भी कलाम सुनाए तो उसके बाद पहले आप ये वाला चले आए लौ मदीने की तजल्ली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद, लौ मदीने की तजल्ली। लौ मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, लौ मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, दिल को हम मत दाए अनवार बनाए हुए हैं,
मत डाए अनवार बनाए हुए हैं नौ मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं कश्तियां अपनी कश्तियां अपनी किनारे से लगाए हुए हैं कश्तियां अपनी किनारे से लगाए हुए हैं क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए हुए हैं क्या वो डूबे जो क्या वो डूबे जो क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए मुस्तफा जिसकी मजाल है जो हमें गिरा सके क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए हुए हैं क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए सकती नहीं तूफान की तुगयानी में जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की निगहबानी में जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की निगहबानी में मेरे डूबने में बाकी न कोई कसर रही थी कहा मदद मोहम्मद तो उभर गया सफीना क्या वो डूबे जो क्या वो डूबे जो क्या वो डूबे जो क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए हुए हैं हजारों कोशिशें कर ली समाने ने झुकाने की पर मुझे झुकने नहीं देता धर्म सहरा के बच्चों का क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तेराए हुए हैं कब्र की नींद से पूरा पढ़ूंगा ना तो टाइम पूरा खत्म हो जाएगा तो मैं एक शेर पेश कर देता हूँ कि कब्र की नींद से उठना कोई आसान न था हम तो महशर में उन्हें देखने आए हुए हैं हम तो महशर में उन्हें देखने आए बरकत अता फरमाए हमारे अली भाई को रब्बे करीम अली भाई मैं पूछना चाहूंगा कि पाकिस्तान के अलावा किन किन ममालिक में माशाल्लाह आपने नात के हवाले से फरोग नात के हवाले से दौरा किया अल्हम्दुलिल्लाह मैं तकरीबन 7-8 ममालिक में जाना हुआ है जिसमें से मॉरिशस है साउथ अफ्रीका है साउथ अफ्रीका में भी वहाँ पर जो है ना वो छोटे छोटे जजीरे भी बने हुए हैं वहाँ पर भी उसमें भी एक दो जगह जाना हुआ और इसके अलावा अमेरिका अक्सर जाना होता है चूँकि अमेरिका है इतना बड़ा कि जो है वो वहाँ पर एक साथ कवर करना जो है चूँकि उसके तकरीबन 52 स्टेट्स हैं अब इसके बावजूद भी अब तक मैं तकरीबन मेरा ख्याल है कि 15-16 में गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह इतना जाने के बावजूद भी यहाँ की महफिल में बाहर की महफिल में क्या फर्क है आपने महसूस किया महफिल और बाहर की महफिल में फर्क ये है लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि जैसी बाहर होती है वैसी पाकिस्तान में होना शुरू हो गई जो लॉकडाउन की वजह से लग रहा है तो खैर बात हम कर रहे थे जो आपने सवाल किया बाहर ममालिक में यूँ समझ लीजिए कि यहाँ पर कसीर मजमा जो होता है यहाँ पर 10 बंदे आते हैं तो वहाँ पर आप एक बंदा लेंगे
और वहां पर एक बंदा यहाँ के 10 के बराबर है। वो इस वजह से कि वहां पर लोग बहुत दूर दूर से आते हैं, फिर इसके बावजूद वो अपने टाइम में से, क्योंकि वहाँ अक्सर जो है वो जॉब्स होती हैं, अपने लोगों के काम बहुत ज़्यादा कम होते हैं, हाँ उनका ऐसा शेड्यूल होता है कि अगर वो एक घंटा भी उसमें ज़ाया करते हैं तो उसका भी उन्हें पे करना पड़ता है। तो टाइम इज़ मनी, ये बेसिकली पाकिस्तान से बाहर जो है वो उसका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर तो मंथली तनख्वाहें होती हैं और मंथली बेसिस पर जो है ना वो बंदा चल रहा होता है, लेकिन वहाँ पर जो है ना वो पर आवर्स के हिसाब से, चूँकि जॉब्स होती है, कोई 12 घंटे जॉब करता है तो कोई 8 घंटे जॉब करता है तो कोई 16 घंटे जॉब करता है। लोग हमें बताते हैं कि हमने शुरू में जाकर 18 घंटे जॉब की है और उसके बाद हम 5 घंटे आके सोए हैं, 6 घंटे फिर उठे हैं, फिर हमने, लोगों ने इस तरह 10-10, 12-12 साल निकाले हैं, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अब वो वेल जो है वो वहाँ पर सेटल है। तो महफिल के हवाले से आप जो पूछ रहे थे कि वहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ गैदरिंग की महफिल होती है, रबी लवल में मेरा जाना होता है, तो मैंने सबसे ज़्यादा जो बड़ी से बड़ी महफिल की है वो तकरीबन 1800-2000 लोग होते हैं उसमें, मतलब इतनी बड़ी महफिल वहाँ की पूरे अमेरिका की सबसे बड़ी महफिल कहलाएगी इस, हाँ 1800-2000 लोग वहाँ पर, जो इस वक्त सबसे बड़ी मैंने महफिल की है। लेकिन यहाँ पर आप देखें 12-12, 15-15 हज़ार लोग एक महफिल में होते हैं। तो बताने का मकसद ये है कि वहाँ पर लोग कम होते हैं लेकिन प्यासे लोग हैं और समझते हैं कि हाँ तरसे हुए लोग हैं, और जब उन्हें ये महफिल का पता चलता है तो जिनको पता चलता है वो कोशिश करता है कि उन महफिलों में शिरकत करें। तो ये फ़र्क है। हज़रत आप इस बज़म में शामिल करेंगे? मेरा अपना पढ़ा हुआ एक कलाम है, तकरीबन मैंने आज से 12-13 साल पहले सबसे पहले इस कलाम को पढ़ा और पंजाबी कलाम है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में नातिया रंग में मैंने इसको पहली मर्तबा पढ़ा और इसके एक दो शेर मैंने उसमें एडिट भी की, चूँकि शायरी पहले से थी मेरे पास और मैंने जो है वो जब शायरी के बाद एक दो नातिया रंग के हवाले से एक दो शेर मुझे समझ आए तो उस वक्त स्टूडियो में हमने बैठ कर लिखे और उसके 2-3 अशार में पेश करता हूँ। लजपाल नबी मेरे सनाफाने मुस्तफा मैं नात तेरी पढ़ना हाँ मैं जिक्र तेरा करना आका मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिक्र तेरा करना जिक्र ही बरकत का मेरी कब्र आसा छुपा नबी मेरे
کچھ گجر دے محبوبا ہن سانو ویا آقا دیدار کرا جانا بلا لو یا رسول اللہ بلا لو یا حبیب اللہ مجبوریات دوریاں نے ماریا سد لو مدینے آقا کرو مہربانیاں ڈاڈا وا غریب آقا کول میرے سر نہیں اٹھ کے میں کھیوے آواں نال میرے پر نہیں سرکار مر چلے رو رو کے بچ گجر دے محبوبا مر چلے رو رو کے بچ گجر دے محبوبا ہن سانو یا منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے کتنی ملی خیرات نہ پوچھو ان کا کرم کرم کی بات نہ پوچھو سرکار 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 محفل وچ جولیاں وچ بیٹھے وچ رکھ لئیے لجبانا عبدالستانیاری صاحب کا لکھا ہوا نہیں عاصم ان کا وہ ہے جنہوں نے وہ کلام لکھا ہے نا بہت مشہور کلام ہے نوری محفل پہ چادر تنی نور کی سائم چشتی سائم چشتی صاحب ماشاء اللہ حضرت آپ کی اجازت ہو تو ایک کلام کا حکم ہے جی میں تو خود چاہ رہا تھا آپ جی اور ماشاء اللہ حضرت علامہ سید ریاض الدین سہروردی صاحب کا لکھا بہت خوبصورت کلام حسی بھائی نے پڑھا ہے پڑھنے کی کوشش کروں گا محبت و عقیدت کے ساتھ حضور کی بارگاہ ہمیں نذرانہ درود صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
सरकार ये नाम तुम्हारा सब नामों से है प्यारा, इस नाम से चमका सूरज और चमका चाँद सितारा, हुआ हर सु खूब उजाला, हुआ रोशन आलम सारा, मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, आका मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, जो मुझ पर बीत रही है वो किसको जाके बताऊं, और अपने किसको जाके सुना, तुम बहरा मेरा हो मेरे, मेरी दाद रसी हो खुदारा, मेरा नाम करेगा रोशन तो जग में नाम तुम्हारा, आका मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, जब रब कदीर तुम्हारी करे खुद ही मद हसराई, हर एक के लबों पर फिर तो तारीफ तुम्हारी आई, सभी शुक्र ये जिक्र तुम्हारा बना हर दम वीर हमारा, मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, आका मेरा नाम करेगा रोशन दो जग में नाम तुम्हारा, ये कश्ती हर जानिब से है घेरी, सरकार खबर लो मेरी, Thank you.
کو عافیت کا میرے آقا جلج کی نارا میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نا تمہارا آقا میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نا تمہارا سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ علی بھائی کلام ماشاءاللہ اللہم صلی علی کوئی فرمائشیں خاص تو بتا دیں فرمائشیں تو بہت ساری ہیں لیکن وہ اوپر نکل چکی ہیں آپ اپنی مرضی سے جو بھی کلام پیش کرنا چاہیں اللہم صلی علی سیدنا عمر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی علی نبینا صلی علی محمد حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے ماشاءاللہ ہمارے درمیان عالم اسلام کا ایک بہت بڑا نام حافظ محمد علی سہروردی صاحب ماشاءاللہ تشریف فرما ہے اور حضور کی بارگاہ میں اپنے خوبصورت انداز میں نعت کرانا پیش فرما رہے ہیں. دل نہیں چاہ رہا کہ محفل کو ختم کیا جائے لیکن محفل کیونکہ
सूरह मुल्क आखिर में होगी ना, तो मैं चाहता हूँ कि एक शबे बरात के हवाले से एक कलाम मैंने अभी रिसेंटली पढ़ा था, तो मैं चाहता हूँ कि आपका भी कंट्रीब्यूशन हो जाए और मेरा भी हो जाए। और जाहिर सी बात आपने एक ही नात पढ़ी है, तो मैं चाहता हूँ आप भी कुछ कलाम सुना दें और सुनम मुल्क आखिरी में आप पढ़ लें, तो मुझे हम पढ़ने का वो जो इल्तिजाई कलाम है, मुनाजात है, वो पढ़ने का मुझे मौका मिल जाएगा। तो इस तरह करके एक कलाम मैं फिर पढ़ लेता हूँ, फिर आप वो हमदिया कलाम पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर आप पढ़ लें, ठीक है, फिर मैं रुखसत हो जाऊंगा। नहीं, फिर सूरह मुल्क फिर आपसे तिलावत आज सुनेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद फिर आपको ज्यादा सूरह मुल्क आप कर लें, चूंकि 11 बजे मुझे एक जगह लाइव भी है, तो हम कोशिश करेंगे कि उसी में हो जाएगा इंशाल्लाह। 12 मिनट है हमारे पास इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाह, एक कलाम आप पढ़ लें। पाक अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम। अम्मा की शान के हवाले से हुक्म हुआ है, वो पेश कर रहा हूँ। मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, मौत की आगोश मौत की आवाज़ में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जा कर के थोड़ा सांस को पाती है माँ, के थोड़ा सांस को पाती है माँ, रूह के रिश्तों की गहराइयां तो देखिए, रूह के रिश्तों तो देखिए, चोट लगती है हमारी और तड़प जाती है माँ, चोट लगती है हमारी और तड़प मगर तेरी कमी है, फूलों की है बहकार, मगर तेरी कमी है, रमजान की रौनक थी तेरे दम से दोबाला है, सहरियों अवतार मगर तेरी कमी है, किसे बदले किया दौलत ममता से है मेरो दौलत का है अंबार, मगर तेरी कमी कहते हैं किसे और इमाम का चीज है यार, कहते हैं किसे और इमाम का चीज है, बच्चों से पूछी जिनकी मर जाती
मैं इससे पहले आपका नहायत शुक्र गुजार हूँ कि आप अपने वक्त में से कीमती वक्त में से वक्त निकाल कर हमारे दरमियान तशरीफ लाए। कल भी इंशाल्लाह ताला हाजिर नाजिन 10 से 11 इंशाल्लाह ताला एक और नए मेहमान के साथ हम हाजिर होंगे। जी अली भाई इंशाल्लाह दुआए कलाम उसके बाद सूरह मुल्क इंशाल्लाह इस महफिल का जाहिर इख्तिताम। आज की रात मौला हमें बख्श दे, आज की रात मौला हमें बख्श दे, आज की रात मौला हमें बख्श दे, सारे जुर्मों कुसूरों खता बख्श दे, सारे जुर्मों आइए सूरह तिलावत सूरह मुल्क की तिलावत करते हैं समात करते हैं और इसकी बरकतें लेते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من الفطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تمر
تتميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي ينشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.